हाय, मेरा नाम गौतम घोष। आज से 4 साल पहले 2014 में मैं एक ऑपरेशन किया था। मेरा जो स्नोरिंग का प्रॉब्लम था, उसके वजह से मेरा नींद नहीं हो रहा था। मेरा दिन में एकदम एक स्लोपन आता है, मैं कुछ काम ही नहीं करना मन नहीं करता है। लेकिन इस हालत से मैं दिन पे दिन मेरा सारे चीज़ मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता था। बट एक बार डॉक्टर विकास अग्रवाल क्लिनिक में मैं आया, उनको कंसल्टेंसी किया। उन्होंने बताया ऐसा ऐसा है, कुछ एक माइनर ऑपरेशन करना पड़ेगा। तो मैंने वो ऑपरेशन के लिए हाँ बोल दिया, मैंने ऑपरेशन कर ली भी। आज 4 साल हो गया, मुझे इतना बेटर फील हो रहा। इवन जो पहले जो होता था कि मेरा दिन में सोना, नींद बुरी तरह नींद आता था। मैं गाड़ी ड्राइव करता था, वो टाइम पे भी गाड़ी ड्राइव करते करते भी सो जाते थे। तो बट वो चीज़ मेरा आज नहीं है। एंड आज जो स्नोरिंग था मेरा, तो बहुत भयंकर था। बट वो बिल्कुल नहीं है बोलूँगा नहीं, थोड़ा बहुत है जो होना चाहिए, एकदम नॉर्मल। बट आज मैं बहुत तो पीसफुल हूँ, एवं क्लियर। मेरे को सांस जो भी लेना या सोने का टाइम जो भी प्रॉब्लम्स होता तो वो भी है ही नहीं कुछ। और बेटर ये बहुत ही अच्छी एक मेरा फीलिंग है। बट 4 साल हो गया, आज वो प्रॉब्लम्स कुछ भी नहीं है मेरे। इनको जो झटके आते थे सोते समय आप देखती थी, तो बताइए उसके बारे में। उसके झटके ऐसे आते थे, लगता है कि उनका सांस अटक जाएगा अभी। मतलब मुंह भी इतना बड़ा हो जाता था। कभी कभी सोते हुए भी ऐसा मुंह भयानक जैसा लगता था कि मुझे लगता है कि उसको सांस अटक के ऑलरेडी कुछ स्ट्रोक वगैरह आ गया, ऐसा लगता था। अभी उतना नहीं है, हल्का सा कभी कभी खर्राटे ऐसा आते थे, तो भी वो गहरे नींद रहेंगे तो आते हैं, नहीं तो आम तौर पे आते ही नहीं है।